12 प्रो मैक्स देख लो, फ़ोन पूरा फ्रेश कंडीशन में है। तो इसका जो प्रॉब्लम है वो पहले आप चेक करो, आपको दिखाते हैं। देखो इसमें क्या है, 12 जो सीरीज़ है उसमें रिंगर या एयर स्पीकर का जो प्रॉब्लम है वो आता है। तो इस फ़ोन में जो प्रॉब्लम आया है आप पहले चेक करो। देखो एयर स्पीकर सिर्फ बज रहा है, यहाँ से साउंड आ रहा है, लेकिन रिंगर से कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो कस्टमर को चाहिए एकदम ओरिजिनल रिंगर, तो इसमें ओरिजिनल रिंगर डालेंगे। तो अगर आपके पास भी इस टाइप का प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये मॉडल है 12 प्रो मैक्स का, डिस्प्ले जो है उसको निकाल दिया है एकदम इजीली। और जैसा कि आपको देख सकते हो, ये देख लो, ये रहा इसका रिंगर, तो जो कि कट चुका है। अब इसमें हम दूसरा ओरिजिनल रिंगर लगाएंगे और फिर इसको पैक करके आपको दिखाते हैं कि इसका जो स्पीकर है वर्क कर रहा है कि नहीं। अब पहले इसका मॉडल देख लो, पूरा फ्रेश है 12 प्रो मैक्स। तो चलिए इसमें दूसरा रिंगर डाल करके देखते हैं। तो ये रहा 12 प्रो मैक्स का ओरिजिनल स्पीकर। चलिए इसको लगाते हैं और फ़ोन का जो साउंड है आपको हम चेक कराते हैं। तो चलिए इसको हम लोग अच्छे से बैठा देते हैं। 야, 수고.